हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आपका स्वागत है। ये देखो, अब हम आपको अपने पिक्स दिखाते हैं। ये देखो दोस्तों, दोपहरी में सभी आराम कर रहे हैं। ये अभी नहा धुला के बैठे हैं और ये सब रेस्ट पर हैं। ये देखो, ये पिगलेट सो रहे हैं। ये पिगलेट कुछ धूप ले रहे हैं, कुछ लेट रहे हैं अंदर जाके। ये बड़े वाले पिग हैं। ये लगभग 20 से 25 किलो के हैं। ये भी आराम कर रहे हैं। और ये हमारा सांड है सामने वाला, और ये आराम से लेट रहा है। ये सूर